उत्तर प्रदेश में मौसम ने एक बार फिर करवट ले ली है। राजधानी लखनऊ समेत प्रदेश के कई जिलों में ठंड और कोहरे की वापसी हुई है, जबकि मौसम विभाग ने 1 से 3 फरवरी तक बारिश का अलर्ट जारी किया है। 20 से ज्यादा जिलों में बारिश के आसार है और तापमान में गिरावट की चेतावनी भी दी गई है। देखिए ये रिपोर्ट। राजधानी लखनऊ समेत पूरे उत्तर प्रदेश में मौसम ने एक बार फिर से करवट ले ली। ठंड और कोहरे की वापसी ने लोगों के दिनचर्या पर असर डालना शुरू कर दिया। आज सुबह लखनऊ में दिन की शुरुआत घने कोहरे के साथ हुई, जिसमें विजिबिलिटी काफी कम रही और सड़क व रेल यातायात प्रभावित होने की आशंका बनी है। मौसम विभाग ने 1 से 3 फरवरी तक के प्रदेश के कई हिस्सों में बारिश का अलर्ट जारी किया है। पूर्वी और पश्चिमी यूपी में 20 से ज्यादा जिलों में हल्की से मध्यम बारिश के आसार जताए गए हैं। सहारनपुर, शामली, मुजफ्फरनगर, बागपत, मेरठ, गाजियाबाद, हापुड़ और नोएडा के साथ साथ अलीगढ़, मथुरा, हाथरस और बिजनौर में भी अलर्ट जोन में है। पूर्वी यूपी और लखनऊ में पछुआ हवा चलने से ठंड का असर बढ़ गया है। शुक्रवार रात राजधानी लखनऊ का न्यूनतम तापमान 11.9 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया और आज दिन व रात में तापमान करीब 2 डिग्री तक गिरावट की संभावना है। मौसम विभाग ने लोगों को सतर्क रहने, खासकर सुबह और रात समय सावधानी बरतने की सलाह दी है। मंजा शी न्यूज, लखनऊ।